हेलो गाइस, होंडा वरना गाड़ी है। कस्टमर कंप्लेंट है सस्पेंशन साउंड। हमने इसे हाइड करके चेक किया है। तो आप पहले तो इसके टायर की पिले चेक करिए, कितनी टायर में पिले है। अभी हम आपको अंदर से भी दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है, किस वजह से साउंड आ रहा है, वो चीज़ भी हम अभी आपको अंदर से दिखाते हैं। ये देखिए, स्टेयरिंग रैक बूस्ट डैमेज है, स्टेयरिंग बूस्ट कट गया है, इसी वजह से इतनी पिले आ रही है और साउंड आ रहा है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।